हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में ये F&D कंपनी की होम थिएटर है। इसमें साउंड प्रॉब्लम आई है। कस्टमर्स का कहना है कि इसमें बिल्कुल भी साउंड जो कि नहीं देता है और एक भी बटन वर्किंग नहीं कर रहा है। ये सारे कोई भी बटन नहीं वर्क कर रहा है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। ये ख़राब होने का कारण हुआ है कि कोई इनमें एक दो बटन शॉर्ट हो गया होगा, जिसके कारण ये साउंड बढ़ नहीं रही है और ना ही ये स्टैंड बाई मोड रिलीज हो रहा है। क्योंकि F&D कंपनी की होम थिएटर में स्टैंड बाई मोड रिलीज करने के बाद ही होम थिएटर चालू होता है। तो इसी के कारण से कस्टमर्स को लगा कि शायद इसमें साउंड प्रॉब्लम अंदरूनी कोई ख़राबी है, बट ऐसा नहीं है कुछ इसमें, जो कि यहीं से फॉल्ट आया है। ये आप देख सकते हैं, ये बटन ये वाला शॉर्ट हो गया है, बिल्कुल अंदर की तरफ दब गया है और नहीं दब रहा है। और ये सही है, ये वाला जो है ये ख़राब है। दो बटन ये नीचे का, ये वाला और एक ये और एक ये, तीन बटन को हमें चेंज करना। तो चलिए इनको मैं जल्द से जल्द बाहर निकाल ले रहा हूँ, जब तक करते हैं वीडियो को पुश। दोस्तों, इसमें बस यही बटन का मसला आया है और इसी के कारण से नहीं चल रहा है। यहाँ पे ये दोनों प्रिंट जो देख रहे हैं, यहीं से हमें इसको बाहर निकालना है और इसके बाद न्यू बटन इसमें डालेंगे, फिर प्ले करके देखेंगे कि हमारा मसला सॉल्व हुआ या नहीं। तो दोस्तों, ये जो होम थिएटर है मेरे शॉप पे नहीं है, मेरे घर पे, जो कि एक कस्टमर्स गांव के ही है, हमारे मोहल्ले के ही हैं, उन्होंने दिया है। तो मैं अपने घर पे ही इसको रिपेयर कर रहा हूँ। तो ये है हमारा न्यू बटन और पुराने बटन को हमने निकाल कर हटा दिया है। इस तरीके से हमें चारों बटन को लगा लेना है। चलिए देखते हैं बटन चेंज करके कि मसला ठीक होता है या फिर नहीं। अगर ठीक नहीं होगा तो आगे का कार्य हम करेंगे, अन्यथा ठीक हो जाती है तो इतने पे ही होम थिएटर को हम सही कर देंगे। मेरे हिसाब से बटन की ही खराबी के कारण ऐसा हुआ, क्योंकि इसमें बटन शॉर्ट हो जाने के कारण साउंड जो कि बिल्कुल ज़ीरो हो गया था। फर्स्ट में कि स्टैंड बाय मोड रिलीज हो ही नहीं रहा था, तो ये ऑन होगा ही नहीं तो साउंड कैसे देगा। कस्टमर्स का कहना है कि लाइट आ रहा है बट साउंड नहीं दे रहा। तो चलिए देखते हैं। बिल्कुल अच्छे से हमने सोल्डरिंग कर लिया है। अब ये देखिए, और सभी के सभी बटन जो कि अच्छे से दब रहा है। चलिए अब इसमें सप्लाई दे रहे हैं। ये देखिए, सप्लाई हमने दे दी। सबसे पहले हमें स्टैंड बाय मोड रिलीज़ करते हैं। अब देखिए ये वर्किंग करने लगा। ये तो पहले से बटन था तो ये तो वर्किंग करेगा ही। अब ये देखिए, ये भी बटन, ये देखिए साउंड हाई लो हो रहा है, तो ये सभी बटन वर्क करने लगा। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।